तो दोस्तों ये है अपनी टाटा हैरियर स्टेल्थ एडिशन। इसका मैं आपको साउंड चेक कराता हूँ कि कैसा क्या साउंड जो है वो आपको मिल जाता है, जो कि 5 स्पीकर और 4 ट्यूटर एक सबवूफर जैसा आपको जो मजा है वो आपको मिलेगा। ये तो आवाज ही मैंने 21 करी है तब ये हाल है। अगर फुल कर दो तो सोचो कैसा सब मजा आएगा आपको। तो आप देख सकते हैं कि कैसा क्या साउंड जो है वो आपको मिला। अगर साउंड आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर से लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।